और ट्रेन से कॉलेज क्यों जा रहा हूँ। हेलो गाइस, ये बात है आज सुबह की, जब मेरी दोनों बहन स्कूल के लिए निकल गई तभी हम भी स्टेशन पहुंच गए। स्टेशन पहुंचते ही हमारी ट्रेन आ गई। भीड़ में किसी तरह ट्रेन पर चढ़े ही थे तभी हमारी ट्रेन खुल गई और पता नहीं ट्रेन में क्या खराब हुआ, जिसकी जांच अच्छे से चल रही है। इसके बाद ट्रेन खुलते ही हमको न्यू बरौनी स्टेशन छोड़ देती है। इसके बाद हम लोग रिक्शा लेकर कॉलेज पहुंचे ही थे तभी पता चला कॉलेज में रजिस्ट्रेशन हो रहा है, जिसके लिए हमको इतनी लंबी लाइन पार करनी होगी। तो गाइस तुम लोग कमेंट करना तुम लोग लाइन में किस तरह टाइम पास करते हो। इस वीडियो को वहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करके जाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।